हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ बहुत ही अच्छी होम रेमेडी। इसको आप सर्दी खांसी जुकाम या फिर अगर आपको बलगम है या बहुत पुरानी खांसी है तो आप ये ज़रूर ट्राई करें। इससे आपकी खांसी ज़रूर ठीक हो जाएगी। छोटे बच्चों के लिए भी है और बड़े के लिए भी है। तो ये मैंने कुछ खड़े मसाले ले लिए हैं, अदरक ले लिया है। इसको आप कूटने वाले में अच्छे से इसे तोड़ लेना। तो इस तरीके से मैंने इसे अच्छे से कूट लिया है। आप चाहें तो बेलन की मदद से भी अच्छे से इसे इस तरीके से क्रश कर सकते हैं। अब हम एक बर्तन ले लेंगे, कोई भी बर्तन ले सकते हो। बर्तन में इस तरीके से डाल देंगे और हल्का सा इसे भून लेना है। तो मीडियम फ्लेम पे हल्का सा भुनेंगे, ज़्यादा नहीं। इस तरीके से तो ये हल्का सा मैंने भून लिया है। तो ये भुन चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो 2 ग्लास मैं पानी डालूंगी। तो इसमें मैंने क्या क्या डाला है आपको मैं बता देती हूँ एक बार। अदरक लिया है हमने, दालचीनी, इलायची, लौंग, काली मिर्च, ये सारी चीज़ हमने ली है। अब हम इसमें डाल देंगे अजवाइन डाल देंगे 1 चम्मच। मेरे पास ना मंगरेला मिक्स था तो मैंने ये इसमें डाला है। आप सिर्फ अजवाइन भी डाल सकते हैं। तुलसी के पत्ते डाल देंगे और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स करने के बाद इसे हम छोड़ देंगे। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसे छोड़ देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे उबलने देंगे। तो इस तरीके से ये उबलेगा। मीडियम टू हाई फ्लेम पे आप इसे अच्छे से उबालना, तब तक उबालना है जब तक कि ये पूरा आधा ना हो जाए। तो ये देखो, ये जो है काढ़ा आधा हो चुका है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। तो ये जो काढ़ा है आधा हो गया है। अब इसे हम ठंडा कर लेंगे। तो इसे मैंने एक कटोरी में निकाल लिया है। अब इसे छन्नी की मदद से ग्लास में छान लेंगे। तो ये सारा हमने इसमें छान लिया है और ये जो मोटे मोटे जो मसाले बच गए हैं इसको आप सूती कपड़े में अच्छे से निचोड़ लेना। सूती कपड़े की मदद से निचोड़ लेना। निचोड़ने के बाद ये कुछ इस तरीके का हो जाएगा। तो ये जो सूखा सूखा ये बच गया है इसे आप 5 से 6 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और चाय बनाते टाइम आप इसे एक एक चम्मच डाल सकते हैं। तो इसे आपको फेंकना नहीं है, इसे आप यूज़ कर सकते हैं चाय में। तो इसे आप स्टोर करके रख देना फ्रिज में। अब जो ये हमारा काढ़ा है इसके अंदर हम ऐड करेंगे सेंधा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो इसमें आपको सेंधा नमक का ही इस्तेमाल करना है और 2 चम्मच भर के डाल देना है हनी। इससे शहद को आपको ज़रूर डालना है। तो 2 चम्मच मैंने शहद डाल दिया है। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो ये हमारा काढ़ा बन के रेडी है। अगर छोटे बच्चों को देना है तो एक एक चम्मच देना है सुबह और शाम को, और बड़े हैं तो 1 कप आपको सुबह शाम पीना है। तो इससे आपकी खांसी जुकाम और बलगम और पुरानी खांसी ज़रूर आपकी ठीक होने वाली है। ट्राई ज़रूर करना। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।